কটা গোলমাল আছে জানেন? কালকেও বিধানসভা থেকে তাড়িয়েছে আমাকে। আমি আপনাদের মাধ্যমে বলছি, লোকসভা নির্বাচনে মমতা ব্যানার্জিকে সাসপেন্ড করবেন তো? করবেন তো? চোর ধরো, চোর ধরো, চোর ধরো, চোর ধরো। মাননীয় নেতা অমিত শাহজি তাকে বন্ধন করে রাজ্য সভাপতি সাংসদ ডক্টর সুকান্ত মজুমদার, সিনিয়র লিডার প্রাক্তন সভাপতি সাংসদ দিলীপ ঘোষ, প্রাক্তন সভাপতি তথাগত রায়, মাননীয় কেন্দ্রীয় মন্ত্রীবৃন্দ, আমাদের মঙ্গল পাণ্ডেজি সহ, অমিত মালবিয়া, আশা লাকড়াজি সহ আমাদের পার্টি যারা দেখভাল করছেন, এবং সম্মানিত মঞ্চ, আপনারা জানেন গত এক মাসেরও বেশি সময় ধরে আমাদের নেতা সম্মানীয় অমিত শাহজি, তিনি পাঁচটা রাজ্যের নির্বাচনে বিপুল পরিমাণ পরিশ্রম, প্রচার, পার্টিকে সংগঠিত করা সব কাজ করেছেন। তারপরেও আজকের এই বিশাল সমাবেশে তিনি এসেছেন, তাই তার বক্তব্যই আমরা শুনব। আমি শুধু স্বাগত ওনাকে জানালাম, কারণ আপনারা প্রতিদিনই আমাদের বক্তব্য শোনেন, প্রতিদিনই আমরা আপনাদের কাছে আমাদের বক্তব্য রাখি। তাই ডক্টর সুকান্ত মজুমদার মহোদয়, তিনি স্বাগত জানাবেন, তারপরেই আমরা যার কথা শুনতে এসেছি, যার মার্গদর্শন নিতে এসেছি, যার যিনি আমাদের আশার আলো, যিনি পশ্চিমবঙ্গে সমস্ত বঞ্চিত মানুষকে সাহারা দেবেন, পশ্চিমবঙ্গ থেকে চোরেদের রানী এবং তাদের চোরেদেরকে সমূলে উৎপাটন করবেন, সেই দেশের শক্তিশালী নেতা অমিত শাহজির কথা আমরা সবাই শুনব। তাই আমি কথা না বাড়িয়ে আপনাদের সকলকে আন্তরিক কৃতজ্ঞতা জানাবো। পুলিশের পক্ষ থেকে বাধা দেওয়া হয়েছে, দুবার হাইকোর্ট হয়েছে, তারপরেও আজকে লক্ষ মানুষের সমাবেশ এখানে শুধু নয়, রেড রোড, শহীদ মিনার, গোটা লোকে লোকারণ্য হয়ে গেছে। আজকে আপনারা প্রমাণ করেছেন যে পশ্চিমবঙ্গে বিজেপি আনবে পরিবর্তন, এবং মমতা ব্যানার্জিকে যেতে হবে, যেতে হবে, যেতে হবে। সবাই ভালো থাকবেন। চোর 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 ধরো, চোর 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 ধরো। তৃণমূল মানে কি? তৃণমূল মানে কি? তৃণমূল মানে কি? চোরদের রানীকে, চোরদের রানীকে, চোরদের রানীকে, মমতা চোর, মমতা চোর, মমতা চোর। পাঁচটি রাজ্যে ভোট প্রচার করে এসেছেন, তিনি মূল বক্তা। আমরা সময় নেব না, আমরা দু মিনিটের মধ্যে শেষ করে দেব, কিন্তু আমি শুধু এটুকু বলতে চাই, মুখ্যমন্ত্রী এবং তার ভাইপোকে, যিনি অমিত শাহজি আসবেন বলে ভয়ে ঘর থেকে বেরোচ্ছেন না, ঘরের মধ্যে লুকিয়ে আছেন যে কোন সময় তাকে ধরে নিয়ে যাওয়া হবে। এই ভিড় দেখতে পাচ্ছেন দিদি, এই ভিড় দেখুন, এই ভিড় দেখুন। চব্বিশে অমিত শাহজি আমরা করে দেব খেলা, ২৬ মিটিয়ে যাবে মেলা, তৃণমূলের মেলা শেষ হয়ে যাবে, তৃণমূল সম্পূর্ণভাবে শেষ হয়ে যাবে। চোরেদের সরকার আর নেই, চোরেদের সরকার, চোরেদের সরকার, পিসি চোর, ভাইপো চোর, পিসি চোর, ভাইপো চোর, জ্যোতি চোর, মানিক চোর। বন্ধুগণ, আজকের দিনে আমি আর বক্তব্যকে বাড়ালাম না, শুধু এটুকু বলছি যে পুলিশ প্রশাসন বাধা দিয়েছেন, তাদের চিনে রাখুন। বিজেপির লক্ষ লক্ষ কার্যকর্তা কর্মী এখানে এসেছেন, বাধা পার করে এসেছেন, বিজেপির কর্মীরা আর কোনো বাধা মানবে না। তৃণমূল যে ওষুধ বোঝে, আমরা সেই ওষুধই বোঝাবো, ঝান্ডাও দেব, ডান্ডাও দেব, ঠান্ডা হবে তৃণমূল। তাই বন্ধুগণ, আজকের এই ভিড় সম্পূর্ণভাবে আমাদেরকে প্রমাণ করছে
যেইবার অমিত শাহজি যে লক্ষ্য দিয়ে গেছেন আমরা 35 পার করব, কি করব তো করব তো। আর এই যে বাদিকে মঞ্চের বাদিকে স্টিলের বক্স দেখতে পাচ্ছেন, এই বক্সে এখনো পর্যন্ত 50,000 কমপ্লেন জমা পড়ে গেছে। দিদিমণি বলেছেন না উনি প্রধানমন্ত্রীর কাছে যাবেন সাংসদদেরকে নিয়ে, আমরা এই অভিযোগপত্র নিয়ে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর কাছে জমা দেব আর দিদির চুরি আমরা বের করে দেব। তাই আজকে অমিত শাহজির সামনে যিনি কাশ্মীরকে ঠিক করে দিয়েছেন, জম্মু কাশ্মীরকে সোজা করে দিয়েছেন, সেই অমিত শাহজির সামনে আমরা কথা দিচ্ছি, বাংলা টিমের হয়ে আমরা পশ্চিমবঙ্গ বিজেপির টিমের হয়ে কথা দিচ্ছি যে আগামী লোকসভা নির্বাচনে আমরা 35 পার করে দেখাবো। কি হবে তো বলুন, এইবার 35 পার আমি বলবো, এইবার আপনারা বলবেন 35 পার, এইবার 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 ভারত মাতা কি। 24 মে মোদি জি কো প্রধানমন্ত্রী বানানা হে ইয়া নাই বানানা হে, জোর সে বোলিয়ে বানানা হে ইয়া নাই বানানা হে। 26 মে বঙ্গাল মে ভাজপা সরকার বানানি হে ইয়া নাই বানানি হে, তো এসি আওয়াজ নাই চলেগি। মেরে সাথ দোনো হাত উঠাইয়ে উঠাইয়ে, দোনো হাত বিজয় কে সংকল্প কা মুঠি বিঁচিয়ে আর প্রচন্ড আওয়াজ সে বোলিয়ে ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি। মঞ্চ পর উপস্থিত বঙ্গাল ভারতীয় জনতা পার্টি কে অধ্যক্ষ শ্রীমান সুকান্ত মজুমদার জি, বঙ্গাল মে বিপক্ষ কে নেতা আর ভাজপা কে বরিষ্ঠ নেতা শ্রীমান শুভেন্দু অধিকারী জি, হমারে প্রভারী ভাই মঙ্গল পাণ্ডে জি, অমিত মালবিয়া জি, উপস্থিত সভি কেন্দ্রীয় মন্ত্রীগণ, উপস্থিত সভি সাংসদগণ, বিধায়কগণ, ভাজপা কে পদাধিকারীগণ, আর আজ ইস রেলি মে নজর ভি নহি পৌঁছ রহি হে ওয়াহাঁ তক আয়ে হুয়ে প্যারে ভাইও বহনো মাতাও আর মেরে জিগর কে টুকড়ে জেসে যুবা মিত্রো, আপ সভি কো নমস্কার। মিত্রো সবসে পেলে ধর্মতলা কি ইস পবিত্র ভূমি কো, বঙ্গাল কি ইস পবিত্র ভূমি কো, জিস ভূমি নে হমেশা ভারত কা দিশা দর্শন করনে কা কাম কিয়া, এ বঙ্গাল কি পবিত্র ভূমি কো প্রণাম কর কর মেরি বাত কি শুরুয়াত করনা চাহতা হুঁ। মে কবি গুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর, মহান রাষ্ট্রভক্ত নেতাজি সুভাষ চন্দ্র বোস, যুগ প্রবর্তক স্বামী বিবেকানন্দ, জনসংঘ কে স্থাপক ডক্টর শ্যামা প্রসাদ মুখার্জি, আর ইহা খড়া হুঁ তো শেরে বঙ্গাল আশুতোষ মুখার্জি কো ভি প্রণাম কর কর মেরি বাত কি শুরুয়াত করনা চাহতা হুঁ। মিত্র, এ যো ময়দান হে এ ঐতিহাসিক ময়দান, ইসি ময়দান মে ভাইয়া বেঠ যাও, ইসি ময়দান মে সোহরাওয়ার্দী নে ডাইরেক্ট একশন কা কল দিয়া থা আর ইহীঁ পর মহান গোপাল মুখার্জি নে ইসকা সামনা করনে কা কল দিয়া থা। ইহী ময়দান হে জিসনে পশ্চিম বঙ্গাল কো হিন্দুস্তান কে সাথ ভারত কে সাথ জোড় কর রখনে কা কাম কিয়া হে। আর মিত্র, ভারতীয় জনতা পার্টি কে লিয়ে ভি এ ময়দান
बहुत भाग्यशाली मैदान है। मैं इसी दिसंबर महीने में, नवंबर महीने में यहां पर आया था 2014 में, और यहां से बंगाल की जनता को तृणमूल को हटाने का कॉल देने का काम मैंने किया था भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष के रूप में। और मैं आज बंगाल की जनता का धन्यवाद करना चाहता हूं कि आज बंगाल में 18 लोकसभा सीटें और 77 विधानसभा सीटें देकर बंगाल की जनता ने तय कर दिया है कि यहां पर अगली सरकार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है। भाई और बहनों, बंगाल की जनता ने 2,30,00,000 वोट भारतीय जनता पार्टी को दिए, 77 सीटें दी। हमारे नेता शुभेंदु अधिकारी को अभी अभी दीदी ने दूसरी बार विधानसभा से बर्खास्त कर दिया है। मैं कहने आया हूं दीदी, कान खोलकर सुन लो, शुभेंदु जी को आप विधानसभा के बाहर तो निकाल सकती हो, परंतु बंगाल की जनता को चुप नहीं कर सकती। बंगाल की जनता कहती है, दीदी आपका समय अब समाप्त हो चुका है। भाई और बहनों, सोनार बांग्ला और परिवर्तन के नारे के साथ, मां माटी मानुष के नारे के साथ कम्युनिस्टों को हटाकर दीदी सत्ता पर आई। मैं पूछना चाहता हूं आपको, परिवर्तन हुआ है क्या? जरा जोर से बोलो, हुआ है क्या? घुसपैठ रुकी है क्या? तुष्टिकरण रुका है क्या? पॉलिटिकल वायलेंस बंद हुआ है क्या? भ्रष्टाचार रुका है क्या? मोदी जी लाखों करोड़ों रुपया बंगाल को भेजते हैं, तृणमूल के सिंडिकेट वाले वो रुपया को बंगाल के गरीबों तक पहुंचने नहीं देते। मैं आज आह्वान करने आया हूं, अगर 26 में यहां भाजपा सरकार बनानी है तो इसकी नींव 24 के लोकसभा के चुनाव में डालकर मोदी जी को बंगाल से प्रधानमंत्री बनाना चाहिए। भाई और बहनों, 27 साल कम्युनिस्टों का शासन रहा, ममता जी तीसरी टर्म के लिए जीती, लाल भाई और तृणमूल कांग्रेस मिलकर बंगाल को बर्बाद कर दिया। चुनावी हिंसा पूरे देश में, चुनावी हिंसा अगर सबसे ज्यादा होती है तो बंगाल में होती है। घुसपैठ बंगाल सरकार ममता बनर्जी रोक नहीं पाई। जो ममता बनर्जी कभी घुसपैठियों के लिए पार्लियामेंट चलने नहीं देती थी, वो ममता बनर्जी आज घुसपैठियों को खुलेआम वोटर कार्ड और आधार कार्ड बट रहे हैं, वो चुप बैठी है। कट मनी से पूरी बंगाल की जनता परेशान, सिंडिकेट की उगाही से पूरी बंगाल की जनता परेशान। और जिस बंगाल में कभी सुबह सुबह रविंद्र संगीत सुनाई पड़ता था, वो बंगाल आज बम धमाकों से गूंज रहा है। मित्रों, बम धमाकों से गूंज रहा है। पूरे देश में गरीबी कम हो रही है, मगर बंगाल में गरीबी कम होने का नाम नहीं देती। भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। मैं बाद में बात करूंगा, मगर मैं आपको बताने आया हूं भाइयों, मैं गुजरात से आता हूं, मेरे जीवन में किसी नेता के घर से इतनी सारी नोटों की गड्डियां किसी ने अपने जीवन में नहीं देखी होगी। मित्रों, जो
जो बंगाल साहित्य विज्ञान कला आजादी का आंदोलन अध्यात्म उद्योग और कृषि में पूरे देश का नेतृत्व करता था, वो बंगाल आज सबसे पिछड़ा बनाने का काम दीदी ने किया है। दीदी ने बंगाल को बर्बाद कर रख दिया है। मैं आज बंगाल की जनता को कहने आया हूं, एक बार पूरे देश का विकास देखिए। मोदी जी ने 60 करोड़ गरीबों के जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन लाया है, उनको घर दिया, शौचालय दिया, गैस दिया, पीने का पानी दिया, मुफ्त में अनाज दिया, साथ में शौचालय के साथ साथ 5 लाख तक की स्वास्थ्य की सारी सुविधाएं दी और पूरे देश को कोरोना का दोनों टीका लगाने का काम भी नरेंद्र मोदी जी ने किया। पूरे देश में आतंकवाद को मोदी जी ने समाप्त किया है। मुझे बताओ भाइयों बहनों, ये कश्मीर जो है हमारा है या नहीं है? जोर से बोलो, है या नहीं है? जिस कश्मीर के लिए, जिस धारा 370 को हटाने के लिए बंगाल के सपूत श्यामा प्रसाद जी ने बलिदान दिया था, वो धारा 370 को मोदी जी ने समाप्त कर दिया। वामपंथी उग्रवाद को नकेल कसकर समाप्त करने का काम मोदी जी ने किया। भारत के तिरंगे को चंद्रयान के माध्यम से चंद्र पर पहुंचाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया। नई संसद बनाई और देश के अर्थतंत्र को 11 नंबर से 5वें नंबर पर लाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और मुझे बताओ बंगाल वालों, अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए? दूर तक जोर से बोलो, बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए? एक कांग्रेस पार्टी और ममता बनर्जी सभी लोग इकट्ठा होकर राम मंदिर को रोक कर रखे थे। मोदी जी ने 2019 में इसका भूमि पूजन किया और 22 जनवरी 2024 को मोदी जी इसका प्राण प्रतिष्ठा करने वाले। मेरे साथ जोर से बोलिए, जय श्री राम, जय जय श्री राम। मित्रों, मोदी जी ने देश को हर क्षेत्र में आगे बढ़ाने का काम किया है। और यहां क्या हुआ, राजनीतिक हत्याएं लगभग 212 भाजपा कार्यकर्ताओं की हत्या हुई। मैं दीदी को कहकर जाता हूं, हम भाजपा वाले हैं, हमारा कार्यकर्ता हमारा भाई से बढ़कर होता है, भाई से बढ़कर होता है। दीदी, भाजपा कार्यकर्ताओं की हत्या की है, देश भर का और पूरे बंगाल का एक एक कार्यकर्ता इसका बदला लेने के लिए तैयार है, आप मेरी बात याद रखना। 2026 में जब चुनाव होगा तब मालूम पड़ेगा कि किस प्रकार से राजनीतिक हत्या का वोट देकर बदला दिया जाता है। मित्रों, बंगाल को पूरे भारत के अंदर भ्रष्टाचार के कारण बदनाम करने का काम ममता बनर्जी की सरकार ने किया। ज्योतिप्रिय मलिक, अनुव्रत मंडल, पार्थ चटर्जी, चाहे गाय तस्करी हो, चाहे कोयला तस्करी हो, चाहे भर्ती घोटाला हो, अरबों खरबों रुपया बंगाल की जनता का इन्होंने खाया है। और मैं ममता बनर्जी को आज कहकर जाता हूं, अगर आप में हिम्मत है तो ज्योतिप्रिय मलिक, अनुव्रत मंडल और पार्थ चटर्जी को तृणमूल कांग्रेस से सस्पेंड कर दिखाइए, तो बंगाल की जनता मानेगी।
वो नहीं कर सकती। हर रोज दुर्गा का स्तवन कर रही है कि तीन कहीं भतीजे का नाम न बता दे, भतीजे का नाम न बता दे। जो खुद मिले हुए हैं वो बंगाल को भ्रष्टाचार से मुक्त नहीं कर सकते हैं। मित्रों, इतने सारे भ्रष्टाचार हुए हैं कि संसद की पवित्रता को भी तृणमूल कांग्रेस के सांसदों ने समाप्त कर दिया। भेटे लेकर, सौगादे लेकर सवाल पूछने वाले सांसद और वो पार्टी बंगाल और भारत का भला कर सकती है क्या? जोर से बोलिए, कर सकती है क्या? भाई और बहनों, अवैध घुसपैठ चरम सीमा पर। आसाम में आसाम की जनता ने भाजपा सरकार बना दी, आसाम की सरहदों से परिंदा भी पैर नहीं मार सकता। और बंगाल में सोशल मीडिया पर कोई रख रहा है कि अगर घुसपैठ कर आए हो और आधार कार्ड चाहिए, वोटर कार्ड चाहिए, तो इस नंबर पर संपर्क करिए, बंगाल पुलिस चुप। मुझे बताओ भाइयों बहनों, जिस राज्य में इतनी घुसपैठ होती हो वहां कभी विकास हो सकता है क्या? जोर से बोलो, हो सकता है? और इसीलिए ममता बनर्जी सीएए का विरोध कर रही है, सीएए कर नहीं दे। मगर मैं आज इस सभा में कह कर जाता हूं, ममता दीदी, सीएए देश का कानून है, इसको कोई रोक नहीं सकता और हम सीएए को लागू कर रहेंगे। भाई और बहनों, जो वहां से आए हैं वो सभी हिंदू भाइयों बहनों का इस देश पर इतना ही अधिकार है जितना मेरा और आपका अधिकार है। उनको अपने अधिकार से कोई वंचित कहीं नहीं कर सकता। मित्रों, ममता जी को मैंने कई बार पूछा, वो उल्टा हमें हिसाब करती पूछती है कि मोदी जी ने बंगाल के लिए क्या किया। ममता दीदी, आप मेरा भाषण जरूर सुन रही होगी, मैं हिसाब लेकर आया हूं, कान खोलकर सुन लीजिए, हिसाब लेकर आया हूं। जिस सरकार में आप मंत्री रही, यूपीए सरकार, जिस सरकार को आपने समर्थन किया, उसने 2004 से 14 में बंगाल को क्या दिया? ग्रांट इन एड और डिवोल्यूशन का सिर्फ 2,00,000 करोड़ रुपया दिया। कितना दिया भाइयों बहनों, बोलो तो? और मोदी जी ने 2,00,000 करोड़ के सामने 10 साल के सामने 9 साल में 6,70,000 करोड़ रुपया देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया। और 1,80,000 करोड़ रुपया नरेगा में 3.5 गुना ज्यादा हमने दिया। आप धरना करती हो? जब आप मंत्री बनकर बैठी थी, मुख्यमंत्री बनकर सरकार का समर्थन कर रही थी, पैसा कम मिलता था, यूपीए सरकार ने 14,000 करोड़ रुपया दिया, मोदी जी ने 54,000 करोड़ रुपया देने का काम किया। और नरेगा, ग्राम सड़क योजना, आवास योजना, आजीविका मिशन और नेशनल आजीविका मिशन में 1,80,000 करोड़ रुपया देने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है। और नेशनल हाईवे के लिए टोटल 70,000 करोड़, लगभग 16,000 करोड़, रेलवे में, बंदरगाह में 1,000 करोड़, सिंचाई के लिए 3,000 करोड़, कुल मिलाकर आपके 2,00,000 करोड़ के सामने भारतीय जनता पार्टी ने 8,00,000 करोड़ से ज्यादा रुपया देने का काम भारतीय जनता पार्टी। पर ममता दीदी, जितना गुमराह करना है कर लीजिए, गत चुनाव में तो रैगिंग कर आप जीत गई, फिर भी हमारी 77 सीटें आई, 77, कहां 0
कहां 77, और इस बार 26 में रैली देखकर मैं स्पष्टता से कहना वाला हूं, कहने जाता हूं कि 26 के चुनाव में 2/3 बहुमत के साथ यहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने। मगर इसके पहले 24 का चुनाव आ रहा है, आपने 19 में 18 सीटें दी थी। मैं आप सभी को करबद्ध विनंती करने आया हूं, इतनी सीटें दीजिए कि मोदी जी को शपथ विधि के बाद कहना पड़े मैं बंगाल के कारण देश का प्रधानमंत्री बना हूं, बंगाल के कारण। भाई और बहनों, बंगाल का भला ये भ्रष्टाचारी परिवारवादी तृणमूल कांग्रेस नहीं कर सकती, बंगाल का भला ये कम्युनिस्ट नहीं कर सकते, और कांग्रेस पार्टी तो तृणमूल के शरण में गई हुई पार्टी है, वो बंगाल का भला नहीं कर सकती। बंगाल को आगे ले जाने का काम, बंगाल को सोनार बांग्ला बनाने का काम केवल और केवल मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी कर सकती है और कोई नहीं कर सकता। भाई और बहनों, मुझे बताओ ये भ्रष्टाचारी ममता सरकार को हटाओगे? जोर से बोलो अंत तक, भ्रष्टाचारी ममता सरकार को हटाओगे? 24 में मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाओगे? 26 में 2/3 बहुमत से भाजपा सरकार बनाओगे? घुसपैठ रोकनी है? जोर से बोलिए, घुसपैठ रोकनी है? सीएए लाना है? भ्रष्टाचार रोकना है? सीमाएं सुरक्षित करनी है? बंगाल के गरीब का विकास करना है? बंगाल की अस्मिता वापिस लानी है? अगर सब करना है तो उखाड़ कर फेंक दो ये ममता बनर्जी की सरकार को, और यहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाओ। मैं बंगाल की जनता को भरोसा दिलाकर जाता हूं कि बंगाल का विकास मोदी जी की सबसे बड़ी प्राथमिकता बंगाल का विकास है। हमें एक ऐसी सरकार चाहिए जो मोदी जी को विकास करने के लिए अनुकूल भूमि तैयार करे। ममता बनर्जी मोदी जी को विकास नहीं करने देती है। भाई और बहनों, यहां कमल फूल की सरकार बनाइए, नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भाजपा सरकार बनाइए, और 24 में फिर से मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाइए, यही मेरा आप सबसे अभ्यर्थना है। नमस्कार। हाटुर बैठाए रिउमार्टिन, हाटुर बैठाटा कुंभे, होमियोपैथी रक्काई नाम, एनपी दत्त एंड सन, एनपी दत्त एंड सन, एनपी दत्त एंड सन। घामाचीरी चाला ने सारा दिन चला, स्वस्ति अनाछे নিমের সুবাসে, এই বাংলার ঘরে ঘরে স্বস্তি অন, এনপি দত্ত অ্যান্ড সন্স।